तो गाइस आज हम R15 का एग्जॉस्ट चेंज कराने आए हैं हर्षल भाई गौरांग भाई के साथ। गौरांग भाई की बाइक है तो अब ये बैंड पाइप चेंज होगा, फुल सिस्टम एग्जॉस्ट लगवा रहे हैं इसमें। तो दिखाते हैं आपको क्या क्या सीन होता है। ये अपनी PJX ऑटो एसेसरीज़ की दुकान है जहाँ पे हम सारा काम कराते हैं अपनी बाइक में। ये अपनी बाइक खड़ी है, बाकी ये इनकी बाइक, और भी बाइक आई हुई हैं देखिए। तो भाई अपना एग्जॉस्ट खुल चुका है, देखिए भैया चाय पी रहे हैं अभी। ये अपना एग्जॉस्ट खुल चुका है पूरा। अब फुल सिस्टम लगाएंगे इसमें, देखते हैं कैसा रहता है। ये दोनों लोग यहाँ बकचोदी करने आए हैं। बहुत बेकार है। तो गाइस ये वाला मत लगवा लेना। अच्छा तुम भी व्लॉग बना रहे हो? तुम्हारे फोन से बना दिया, ले लूंगा उसमें से ही। ज़्यादा लाउड हो गया। तो भाई देखो नाइट्रो वाला एग्जॉस्ट आ गया, उसी में से दूसरा मॉडल है। सही है। हाँ यही लगवा लो, ये लगवा लो, सही है। ये सही लग रहा है, ये वाला लगाना। वो दिखने में ज़्यादा सही लग रहा है, वो लुक्स पे भी तुम्हारी बाइक पे ज़्यादा सही वही लगेगा। इनकी बाइक हैवी है इसलिए सही लग रहा है। ये वाला ही लगवा लेना फिर। इसमें देख लो, अब इसमें तुम्हें कलर चाहिए या तुम बताओ क्या कौन सा सही रहेगा, ये सही रहेगा कलर? और गाइस ये वाला पसंद आया है, मालिक दिखा। यही कलर सही है ना? वैसे तो फिर यही कलर सही लग रहा है। ब्लू और सिल्वर दोनों लग रहे हैं ना, तुम्हारी बाइक में मैच भी हो रहा है और इसमें मैच हो रहा है है ना? तो यही कलर सबसे सही है। यही निकाल दो आप दूसरा नया। सिल्वर चलेगा या ये कलर चलेगा? हाँ वही दोनों में से एक। ये सही है, ये मैच भी कर रहा है, ब्लू और वो सही लगेगा। ये फाइनल में तो गाइस ये वाला एग्जॉस्ट लिया है हमने, आगे दिखाते हैं क्या हिसाब किताब होता है इसका। अबे तो जब तो गाइस ये आ चुका है अपना एग्जॉस्ट। क्या निकाल रहे हो? हाँ ये देख रहा था निकाल के कि ये लगेगी कि नहीं लगेगी। लग जाती है। चलो सही है। तो गाइस देखो फाइनल लुक ये आई है बाइक की। अभी मजा आएगा ना भिड़ो।